हाँ दोस्तों, हम लोग अब वसुंधरा वाटरफॉल के जस्ट नजदीक में ही हैं और यहाँ पे देखेंगे इस मैदान में गायें बैठी हुई हैं। कुछ आपको टीन के ये कुछ छत भी मिलेंगे यहाँ पे बने हुए। और ये रहा ग्लेशियर और यहाँ पे आप देख रहे हैं ना ये स्ट्रक्चर। ये ग्लेशियर जब पिघलता है ना तो पानी बहने का जो स्ट्रक्चर है वो आपको यहाँ पे दिख रहा है। साथ ही साथ आप देखेंगे ये कुछ लोग जा रहे हैं और सीधे से आपको वाटरफॉल दिख रहा है जो कि है वसुंधरा वाटरफॉल। यहाँ जाने से पहले लोगों को थोड़ा सा डर भी लगता है कि मेरे ऊपर पानी पड़ेगा नहीं पड़ेगा, क्योंकि कहा जाता है कि अगर ये पानी आपके ऊपर नहीं पड़ा मीन्स आपका दिल साफ नहीं है, आप शुद्ध आत्मा वाले इंसान नहीं हो, पुण्य आत्मा वाले इंसान नहीं हो, ऐसा माना जाता है। बाकी आप व्यू आप देखेंगे ना तो रियलिटी में आपका मन खुश हो जाएगा। तो एक बार जरूर आए यहाँ पे और व्यू देखें, मुझे पक्का विश्वास है आपका मन भा जाएगा यहाँ पे।